Good morning, students. In the previous class, we learned about of vowel sound of A, जिसका phonic sound था आ। पिछले क्लास में मैंने आप लोगों को vowel sound of A के बारे में बताया था, जिसका phonic sound क्या था, आ था। Today I teach you vowel sound of A। लेकिन आज मैं आप लोगों को vowel sound of A के बारे में बताऊंगी, लेकिन यहाँ पे इसका phonic sound है अ। क्या है अ। और इससे आज मैं आप लोगों को कुछ वर्ड्स बताऊंगी जिसमें सारे में अ का प्रोनाउंसिएशन हो रहा है। जैसे कि मैंने यहाँ पे BALL क्या लिखा, BALL, ये क्या हो गया, बॉल। तो जब मैं इसे पढ़ रही हूँ, इसे रीड कर रही हूँ, तो यहाँ पे किसका प्रोनाउंसिएशन हो रहा है, अ का, बॉल। तो ये हो गया बॉल। अब नेक्स्ट CALL, ये क्या हो गया, कॉल। इसमें भी एक का जो प्रोनाउंसिएशन हो रहा है वो क्या हो रहा है, अ, कॉल। अब है HALL, ये क्या हो गया, हॉल। अब है DRAW, ये क्या हो गया, ड्रॉ। अब हो गया RAW, ये क्या हो गया, रॉ। फिर है LAW, लॉ। TALK, टॉक। CORN, कॉर्न। CHALK, ये क्या हो गया, चौक। अब नेक्स्ट है SALT, सॉल्ट। FORT, फॉर्ट। SHORT, शॉर्ट। यहाँ पे मैंने जितने भी वर्ड्स लिखे हैं, इसमें ए का जो प्रोनाउंसिएशन हो रहा है वो क्या हो रहा है, अ। तो यहाँ पे क्या हो गया, बॉल, कॉल, हॉल, ड्रॉ, रॉ, लॉ, टॉक, कॉर्न, चॉक, सॉल्ट, फॉर्ट, शॉर्ट। यहाँ पे सब में अ का प्रोनाउंसिएशन हो रहा है। इसे आप लोगों को घर में अच्छे से स्पेलिंग के साथ रीड करना है। अब आगे, रीड अलाउड एंड रिंग द ऑड वर्ड ऑड। यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इसे आप लोगों को जो ऑड है उसमें आप लोगों को क्या करना है, सर्कल करना है। जैसे कि यहाँ पे है वॉल, कॉल, सेल, बॉल, हॉल। अब इसमें जो ऑड है आप लोगों को उसमें सर्कल करना है। फिर है पॉ, जॉ, रॉ, सॉ, कॉ, कैट, बॉट, टॉट, नॉट, कॉट, यॉन, डॉन, फॉन, हेन, लॉन। इसमें आप लोगों को जो ऑड है, क्या है, जो ऑड है उसमें आप लोगों को सर्कल करना है, रिंग करना है। इसे रीड करोगे अच्छे से और इसमें देख लोगे कि कौन अलग है और इसमें आप लोगों को रिंग करना है। और इसे आप लोगों को, ये होमवर्क है, इसे आप लोगों को 2 टाइम्स कॉपी में करना है। अब नेक्स्ट, राइट द वर्ड दैट राइम्स विद द गिवन वर्ड। यहाँ पे पिक्चर्स दिए हुए हैं और ये पिक्चर्स है, इसका नाम लिखा हुआ है वॉल। अब ये क्या है ये आप लोगों को पता है, इसके नीचे आप लोगों को इसका नाम लिखना है। फिर यहाँ पे है डॉन, ये क्या है आप लोग देख के लिखोगे। वॉक, शॉर्ट, जॉ, नॉट, ये आप लोग देख लोगे और इसे आप लोगों को कहाँ करना है, बुक में करना है। और इसे आप लोगों को कहाँ करना है, 2 टाइम्स कॉपी में करना है, रीड करके। और इसे आप लोगों को कहाँ करना है, बुक में करना है। थैंक यू।